हेलो फ्रेंड्स। आज मैं आपको एक स्टैंडर्ड 12 का एक चैप्टर है, एक मॉडर्न फिजिक्स हम उसको बोल रहे हैं। ठीक है, वो जो थियरी वाला जो बेस वाला जो फिजिक्स आता है उसको हम बोलेंगे एक मॉडर्न फिजिक्स। ठीक है, तो मॉडर्न फिजिक्स का हमारा जो एक चैप्टर है और उसका नाम है ड्यूल नेचर रेडिएशन एंड मैटर। ठीक है, मीन्स के ड्यूल नेचर मीन्स के दोनों नेचर इसमें प्रेजेंट होते हैं। एक रेडिएशन भी उसमें प्रेजेंट होती है और उसमें एक मैटर भी होता है। ठीक है, तो जिसका इसका मीनिंग ऐसे हुआ कि कोई भी आप यूनिवर्सल में कोई भी आप जो चीज़ वस्तु आप देख रहे हो, ठीक है, कोई भी चीज़ वस्तु आप देख रहे हो, मेरे पास एक चीज़ वस्तु है कि भाई ऐसा मेरे पास एक वस्तु अवेलेबल है कि भाई उसके पास एक फिक्स वॉल्यूम भी अवेलेबल है। ठीक है, और उसके पास एक मास एलिमेंट भी अवेलेबल है। मास एलिमेंट अवेलेबल है, आपने स्टैंडर्ड 11 में आपने स्टडी किया हुआ कि भाई उसके पास जो मास एलिमेंट अवेलेबल होता है तो ग्रेविटेशनल फोर्स से वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में चले जाएंगे। ठीक है, तो उसके पास एक फिक्स एक मास होता है और उसके पास एक फिक्स एक वॉल्यूम होता है और उसको मैं कोई एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मैं थ्रू भी कर सकता हूँ और एक स्टेट डायरेक्शन में वो जा भी सकता है। ठीक है, तो वो स्टेट डायरेक्शन में वो ट्रैवल करता है। एक ऐसी तरह की करेक्टरिस्टिक हमको फाइंड आउट हुई यूनिवर्स में। ठीक है, और इसी तरह से एक दूसरी भी करेक्टरिस्टिक हमको फाइंड आउट हुई, जैसे कि हमारी सनलाइट है। ठीक है, तो सन में से वो ट्रैवलिंग करके हमारा अर्थ पे आती है। ठीक है, और हमारी जो अर्थ पे आती है तो हम ये जो हमारी अर्थ पे कोई भी वो चीज़ वस्तु पे वो इंसिडेंट होती है तो उसको क्या कर देती है, हीटअप कर देती है। उसका मीनिंग क्या हुआ कि कोई भी जो हमारे ऑब्जेक्ट होते हैं वो हीटअप कब होते हैं, जब उसमें कोई एनर्जी ट्रांसफ़र होती है। जैसा हमने थर्मोडायनेमिक्स में हमने पढ़ा था। ठीक है, तो हमारी जो सनलाइट ट्रैवलिंग होके आ रही है तो उसके पास भी एनर्जी अवेलेबल है। तो क्या ए पार्टिकल पे पास एनर्जी अवेलेबल है? ऑब्वियसली अवेलेबल है। क्यों? क्योंकि हमने उसको एक फोर्स अप्लाई किया, वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में वो ट्रैवलिंग कर रही है। तो उसका मीनिंग क्या हुआ कि भाई वर्क डन इज इक्वल टू फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। तो उसके पास भी एनर्जी अवेलेबल है, उसके पास काइनेटिक एनर्जी अवेलेबल है। तो क्या वो वेव ट्रैवल करके हमारे अर्थ पे आ रही है, उसके पास भी एनर्जी अवेलेबल है? ऑब्वियसली उसके पास भी एनर्जी अवेलेबल होती है। ठीक है, तो वो जो दोनों फिनोमिना है वो दोनों फिनोमिना एक ही है। ओके, तो उसकी एनर्जी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। काइनेटिक एनर्जी हम उसकी मैटर की इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे? कि भाई उसके पास मास पार्टिकल्स अवेलेबल है और उसके पास एक पर्टिकुलर एक वेलोसिटी भी अवेलेबल है। तो उसके काइनेटिक का इक्वेशन फाइंड आउट हो गया कि भाई 1/2mv²। अगर एनर्जी पे क्या हमारी जो वेव आ रही है, रेडिएशन वाली जो वेव आ रही है, उसके पास क्या मास पार्टिकल्स अवेलेबल है? उसके पास मास पार्टिकल्स तो अवेलेबल नहीं है। ठीक है, उसके पास क्या फिक्स वॉल्यूम अवेलेबल है? उसके पास फिक्स वॉल्यूम भी अवेलेबल नहीं है। तो उसके पास क्या साइज़ होती है? जो हमारी मीन्स के जो रेडिएशन आ रही है उसकी कोई साइज़ होती है? उसके पास कोई साइज़ भी नहीं होती है। मास भी पार्टिकल्स अवेलेबल नहीं होते। तो उसके हम काइनेटिक एनर्जी कैसे फाइंड आउट करेंगे? उसके हम काइनेटिक एनर्जी वाला क्या हम मैकेनिक्स की फॉर्मूला 1/2mv² लगा सकते हैं ना? नहीं लगा सकते। उससे हम उसकी एनर्जी फाइंड आउट नहीं कर सकते। ठीक है, तो उसका कोई एक दूसरा फिनोमिना हम लगाएंगे और उसकी हम इसके एनर्जी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। ख्याल आया? जो हमारी जो रेडिएशन वाली पैटर्न है और रेडिएशन वो कैसे ट्रैवलिंग करती है, एक वेव में वो ट्रैवलिंग करती है, वो एक इंटरफियरेंस में वो ट्रैवलिंग करती है। ठीक है, तो हमारा जो पार्टिकल्स है वो पार्टिकल्स या वेव की फॉर्म में वो ट्रैवलिंग कर सकते हैं। ऑब्वियसली वो स्टेट भी जा सकता है और एक वेव की फॉर्म में वो इंटरफियरेंस भी हो सकता है। ख्याल आया? तो हमारे पास वो जो पार्टिकल्स है वो स्टेट डायरेक्शन भी जा सकता है। हमारा जो मैटर है वो रेडिएशन का भी फिनोमिना उसके पास है, वो एक स्टेट डायरेक्शन भी जा सकता है और एक मिसके इंटरफियरेंस की डायरेक्शन में भी जा सकता है। और इसी तरह से हमारा जो रेडिएशन आ रहा है वो रेडिएशन में मास पार्टिकल्स अवेलेबल होता है क्या? हाँ, उसके पास भी मास पार्टिकल्स अवेलेबल, मिसके मास पार्टिकल्स तो अवेलेबल नहीं होता बट उसके पास एक मोमेंटम अवेलेबल होती है। जैसी तरह के यहाँ पे उसके पास मोमेंटम अवेलेबल है m/v, तो उसके पास भी एक मोमेंटम अवेलेबल होती है। तो हमने फाइंड आउट कर दिया कि भाई हमारा जो मैटर है तो मैटर एक रेडिएशन भी है और रेडिएशन एक मैटर भी है। ठीक है, तो हमारा जो ड्यूल नेचर है मैटर और रेडिएशन का वो ऐसे हम डिस्क्राइब उसको कर सकते हैं। चला या? तो हमारे पास तो पहले आपको एक दोनों फिनोमिना को आपको याद रखना पड़ेगा कि भाई आपका जो दो फिनोमिना है, एक मैटर वाला और एक रेडिएशन वाला। ठीक है, तो मैटर के पास एक पर्टिकुलर एक साइज पार्टिकल्स अवेलेबल होती है और हमारे रेडिएशन में एक साइज पार्टिकल्स भी नहीं है और उसके पास मास पार्टिकल्स भी नहीं है। बट उसके पास क्या होता है? पर उसके पास एक वेवलेंथ है।
हमने वेव में हमने स्टडी किया हुआ है कि जब वेव हमारी जो ट्रैवलिंग करती है तो उसके पास एक वेव प्रोपोगेशन अवेलेबल है, उसके पास एक वेव लेंथ अवेलेबल है, उसके पास एक फ्रीक्वेंसी अवेलेबल है, ठीक है। और जैसे ही हमारा मास पार्टिकल्स ट्रैवलिंग करता है तो उसके पास मास एलिमेंट अवेलेबल है, उसके पास उसकी कोई वेलोसिटी अवेलेबल होती है और उसके पास उसकी कोई एनर्जी भी अवेलेबल होती है, ठीक है। ओके, तो हमारा जो हमने जो फर्स्ट चैप्टर में हमने स्टडी किया था स्टैंडर्ड 11 का फर्स्ट चैप्टर में, तो स्टैंडर्ड 11 में फर्स्ट चैप्टर में हमने ऐसे स्टडी किया था कि भाई जो हमारा जो फिजिक्स है वो फिजिक्स वेरी लार्ज है, उसको हमको सिंप्लीफाई करके करके स्मॉल बनाना है। और ऐसे ही हमारे जो नेचर में दो पार्टिकल्स हमने देख रहे हैं कि भाई एक रेडिएशन के फॉर्म में है और एक मैटर के फॉर्म में, वो भी ऑब्वियसली वन ही पार्टिकल्स है, वो भी ऑब्वियसली कैसे पार्टिकल्स है, वन ही पार्टिकल्स है, ठीक है। तो पहले तो हमने क्या फाइंड आउट किया था कि भाई ये जो बॉडी है, बॉडी को हम ब्रोकन कर दोगे तो उसके लास्ट में हमको फाइंड आउट होने वाला है मोलिक्यूल्स। मोलिक्यूल्स फाइंड आउट हमारा हुआ 19th सेंचुरी में, ठीक है, मीन्स के 1870 के समथिंग उसमें मोलिक्यूल्स हमको फाइंड आउट हुआ। उसके जो पार्टिकल्स हम जो बॉडी देख रहे हैं वो बहुत सारे मोलिक्यूल्स की बनी हुई है, और ऐसी हमारी कोई दूसरी बॉडी हम ले लें तो वो भी एक बहुत सारे मोलिक्यूल्स की बनी हुई है, ठीक है। वो सभी मोलिक्यूल्स को कनेक्ट करके वो पूरी हमारी बॉडी का नेचर फाइंड आउट हुआ है। और इसी तरह से हमारी जो बॉडी हम देख रहे हैं यूनिवर्स में बहुत सारी बॉडी होती है, तो वो अलग अलग फिनोमिना से वो क्या फाइंड आउट होती है, अलग अलग हमारी बॉडी फाइंड आउट होती है। तो हमारा मोलिक्यूल से भी छोटा सा कोई एक एलिमेंट अवेलेबल होता है क्या, ऑब्वियसली होता है, ठीक है। तो हमने क्या किया भाई, मोलिक्यूल्स भी ब्रोक कर दिया, मोलिक्यूल्स का ब्रोक करके हमने फाइंड आउट कर लिया कि भाई एटम्स के उसके पास क्या होता है, एटम्स होता है, चला है कि बाद में हमने एक एटम भी फाइंड आउट कर लिया। तो पहले हमारा जो फिनोमिना एक माइकल क्रूक नाम का एक साइंटिस्ट आया 1870 से लेकर 79 तक, ठीक है। तो उसने क्या फाइंड आउट किया, उसने एक कैथोड रे ट्यूब का एक एक्सपेरिमेंट करके बताया। कैथोड रे ट्यूब का एक एक्सपेरिमेंट करके उसने ऐसे बताया कि भाई ये जो पार्टिकल्स हमारा जो एलिमेंट एटम्स है, हमारा जो एटम्स 300 टाइप का हमारे पास एटम्स अवेलेबल है, वो सभी सारे एटम्स के अंदर भी कोई एक ऐसी करेक्टरिस्टिक अवेलेबल है, सभी एटम्स में वो सेम करेक्टरिस्टिक हो, चला है। क्योंकि वो जो 300 एटम है ना, हमारे जो यूनिवर्स में बहुत सारी चीज़ वस्तुएं हम देख रहे हैं, बहुत सारी चीज़ वस्तुओं की इनसाइड एक मॉलिक्यूल्स अवेलेबल होता है और मॉलिक्यूल्स की इनसाइड एक एटम्स अवेलेबल होता है, ठीक है। और सभी सारे एटम्स में एक ऐसी करेक्टरिस्टिक सभी एटम्स में एक सेम है, ऐसा इसने मिल्कन क्रूक नाम का साइंटिस्ट ने इसे फाइंड आउट किया। उसने एक एक्सपेरिमेंट किया, उसका एक्सपेरिमेंट का नाम था भाई कैथोड रे ट्यूब्स, ठीक है। तो उसने क्या किया भाई, एक कैथोड रे ट्यूब नाम का एक्सपेरिमेंट में से उसने एक हाइड्रोजन गैस लिया, हीलियम गैस लिया, सभी सारे एटम की गैस उसने ली और सभी सारे गैसेस का उसने एक्सपेरिमेंट करके उसने बताया कि उसमें से कैथोड रे एक प्रोड्यूस हो रहा है, चला है। जो कैथोड रे प्रोड्यूस हो रहा है उसमें ऑब्वियसली एक नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स फाइंड आउट हुआ था, पर हमने अभी फाइंड आउट नहीं किया कि वो नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स इलेक्ट्रॉन का है, प्रोटॉन का है, ऐसा उसकी डिस्कवरी नहीं फाइंड आउट की। उसने ऐसा ही फाइंड आउट किया कि भाई उसमें से सभी सारी गैसेस का जो कैथोड रे वाला एक्सपेरिमेंट किया तो उसमें से हमको फाइंड आउट हुआ कि भाई कि सभी सारे गैसेस में एक सेम फिनोमिना अवेलेबल है, एक सेम फिजिकली करेक्टरिस्टिक अवेलेबल है। वो करेक्टरिस्टिक थी एक कैथोड रे चार्ज पार्टिकल्स, एक कैथोड रे चार्ज पार्टिकल्स, चला है। उसका एक उसने नाम दिया कि भाई कैथोड रे चार्ज पार्टिकल्स, ठीक है। वो सभी सारे एटम्स में एक सेमी अवेलेबल थी, चलाया। और उसके बाद एक दूसरा साइंटिस्ट आया, वो जो दूसरा साइंटिस्ट था मिस्टर मैक्सवेल। एक साइड मैटर के लिए सभी फिनोमिना फाइंड आउट हो रहे हैं और दूसरी साइड एक रेडिएशन के वजह से सभी फिनोमिना फाइंड आउट हो रहे हैं, क्योंकि पहले तो सभी फिजिक्स हमारी अलग अलग ही थी, ठीक है। और रेडिएशन में भी आप देख रहे हो, रेडिएशन में भी एक स्पेक्ट्रम फाइंड आउट होता है, लाइक दिस एक सबसे कम एनर्जी वाला जो वेव होता है उसको हम बोलते हैं रेडियो वेव। देन पर उसकी हाई एनर्जी वाला जो वेव होता है उसको हम बोलते हैं माइक्रोवेव, हीट वेव। देन पर उसकी जो हाई एनर्जी वाला होते हैं उसको हम बोलते हैं विजिबल लाइट, और उसकी भी हाई एनर्जी वाला हम बोलते हैं अल्ट्रावायलेट वेव, उसकी भी हाई एनर्जी वाला हम उसको बोलते हैं एक्सरे वेव, उसकी भी हाई एनर्जी वाला हम बोलते हैं भाई गामा वेव, ठीक है। और सभी सारी जो वेव प्रोड्यूस हो रही है इस वेव की अंदर उसकी डिफरेंट करेक्टरिस्टिक है, बट उसकी एक करेक्टरिस्टिक सेम है। क्या उसकी एक करेक्टरिस्टिक सेम है, उसकी जो स्पीड होती है, स्पीड सभी फिनोमिना की एक सेम होती है। मीन्स के ये जो स्पीड आप फाइंड आउट कर रहे हो ये स्पीड आपको वैक्यूम में फाइंड आउट करनी है, ठीक है। आप रेडियो वेव कंसीडर करिए, इंफ्रा वेव कंसीडर कीजिए, एक विजिबल लाइट वेव कंसीडर कीजिए, या आप अल्ट्रा वायलेट लाइट कंसीडर कीजिए। सभी को जो स्पीड फाइंड आउट हुई है वो सभी की स्पीड क्या फाइंड आउट हुई है 3 × 10⁸।
उसका मीनिंग ये हुआ कि जो सभी सारे जो हमको वेव फाइंड आउट हुए हैं, तो पहले हमारा जो फिजिक्स था ना, वो एक माइक्रोवेव पे एक अलग हमारा फिजिक्स था, एक इंफ्रावेव पे एक अलग हमारा फिजिक्स था, एक माइक्रोवेव पे हमारा अलग फिजिक्स था, गामा वेव पे अलग फिजिक्स था, बट उसको सभी सारे को सिंप्लीफिकेशन करके हमने एक ही चैप्टर का नाम दे दिया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। ख्याल आया? और सभी एक फैमिली है, सभी फैमिली में उसकी एक करेक्टरिस्टिक सेम थी, सभी की जो स्पीड आई थी वो स्पीड एक लाइट स्पीड जैसी हमको मिली थी, 3 × 10⁸। सभी सारे की जो वेव की जो स्पीड 3 × 10⁸ आती थी। ठीक है, जो ये जो सारे स्पेक्ट्रम फाइंड आउट किसने किया? मैक्सवेल नामना साइंटिस्ट के हमने स्पेक्ट्रम फाइंड आउट किया। ठीक है, इस चैप्टर में आपको सभी सारी फिजिक्स की आपको हिस्ट्री जाननी है। चलाया, तो पहले हमने कौन सी हिस्ट्री बताई? पहले हमने बताया कि भाई मॉलिक्यूल्स कैसे फाइंड आउट हुआ। क्या लाया? मॉलिक्यूल्स फाइंड आउट किया भाई माइकल क्रूक नाम का साइंटिस्ट ने, उसके कैथोड रे ट्यूब से आपको फाइंड आउट किया। दैन आफ्टर आपको स्टडी करना है कि भाई वो जो फाइंड आउट हुआ है वो दूसरी साइड हम फाइंड आउट कर रहे हैं रेडिएशन की फिनोमिना में। तो रेडिएशन किसने फाइंड आउट किया था? मैक्सवेल नाम का साइंटिस्ट के। ठीक है, मैक्सवेल ने फाइंड आउट किया था 1887 के तक। ठीक है, दैन आफ्टर 1895 में फाइंड आउट हुआ एक्सरे। तो जो एक्सरे भी वन टाइप ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही है, उसकी भी स्पीड 3 × 10⁸ ही है, पर उसके वो डिफरेंट है। कैसे डिफरेंट है? उसके एनर्जी होती है वो सभी सारी वेव से इसके डिफरेंट है, उसकी एनर्जी हाई है। ठीक है, ओके। 1895 में एक एक्सरे फाइंड आउट हुआ था। देन आफ्टर जे थॉमसन नाम का साइंटिस्ट आया। ठीक है, जे थॉमसन एक ब्रिगेस्ट एक साइंटिस्ट था, उसने फाइंड आउट किया कि भाई सभी सारे जो एटम होते हैं, सभी सारे एटम, पहले तो मिल्टन क्रूक ने ऐसे ही फाइंड आउट किया था कि भाई कैथोड रे ट्यूब का जो एक्सपेरिमेंट किया, हाइड्रोजन गैस लेके, हीलियम गैस लेके, तो सभी में उसमें क्या फाइंड आउट हुआ था कि कैथोड रे में एक चार्ज पार्टिकल्स अवेलेबल है, पर वो कौन सा चार्ज पार्टिकल्स अवेलेबल है वो उसने फाइंड आउट नहीं किया था। बाद में आया जे थॉमसन, तो जे थॉमसन ने फाइंड आउट किया इट इज़ अ डिस्कवरी ऑफ द इलेक्ट्रॉन। उसने ऐसे बताया कि आपके पास जो 300 एटम्स अवेलेबल है, तो 300 एटम्स में एक करेक्टरिस्टिक सेम है, वो करेक्टरिस्टिक है नेगेटिव चार्ज पार्टिकल, और उसने उसको नाम दे दिया दिस इज इलेक्ट्रॉन। क्या लाया? कि सभी सारे एटम में क्या अवेलेबल होता है? इलेक्ट्रॉन अवेलेबल होता है। क्या लाया? देन आफ्टर जे थॉमसन का एक स्टूडेंट था, उसका एक असिस्टेंट था रादरफोर्ड। तो रादरफोर्ड ने एक एक्सपेरिमेंट किया और उसका जो कंक्लूजन फाइंड आउट हुआ है, और कंक्लूजन फाइंड आउट हुआ कि भाई एटम के पास भी एक प्रोटॉन भी अवेलेबल है, इलेक्ट्रॉन भी अवेलेबल है, और उसके पास एक न्यूट्रॉन भी अवेलेबल है। तो हमारे पास बहुत सारी हम जो चीज़ देख रहे हैं यूनिवर्स के अंदर, तो सभी सारी चीज़ एक मॉलिक्यूल्स की बनी हुई है। सभी सारे जो मॉलिक्यूल्स होते हैं लाइक दिस H2O, OH, क्या है, वो सभी सारे जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो सभी सारे एटम्स के बने हुए हैं। और इतने सारे 300 हमारे पास एटम्स अवेलेबल हो, सभी एटम्स की एक ही करेक्टरिस्टिक अवेलेबल है कि क्या, कि भाई उसके पास एक इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है, प्रोटॉन अवेलेबल है और न्यूट्रॉन अवेलेबल है। दैट्स ऑल। ख्याल आया? कि भाई उसके पास ये 3 करेक्टरिस्टिक अवेलेबल है। उसने जे थॉमसन ने फाइंड आउट किया कि भाई एटम का भी एक स्मॉल पार्टिकल्स अवेलेबल है और उसके पास एक इलेक्ट्रॉन, सभी एटम्स के कोई भी आप एटम कंसिडर कीजिए कि सभी एटम्स में एक इलेक्ट्रॉन तो अवेलेबल है। ठीक है, तो उसके हिसाब से उसको एक नोबेल प्राइज़ मिला। नोबेल प्राइज़ उसको एक 1906 में मिला। ठीक है, ओके। जो जे थॉमसन ने इलेक्ट्रॉन फाइंड आउट किया, तो इलेक्ट्रॉन की उसने करेक्टरिस्टिक फाइंड आउट करने का स्टार्ट किया कि भाई जो इलेक्ट्रॉन है, तो उसके पास जो इलेक्ट्रॉन होती है, तो उस इलेक्ट्रॉन के पास एक इलेक्ट्रिक फील्ड भी अवेलेबल है। ठीक है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड अवेलेबल है तो ऑब्वियसली उसके पास चार्ज पार्टिकल्स भी होना चाहिए, और इलेक्ट्रॉन एक पार्टिकल्स है, इलेक्ट्रॉन एक मैटर है। ठीक है, ऐसे उसने कैसे फाइंड आउट किया कि उसने पहले स्टडी किया वो कैथोड रे एक्सपेरिमेंट जो मिल्टन क्रूक ने बनाया था, उसने उसके पहले ही बनाया था। उसने वो एक्सपेरिमेंट की डीप में स्टडी की। उसने क्या किया कि भाई एक कैथोड रे ट्यूब ली और लास्ट में उसने एक फैन रखा, लाइक दिस आपका जो टर्बुलेंट आता है उसे ऐसा उसने एक फैन रखा। ठीक है, ओके। देन आफ्टर उसने एक गैस उसमें फिलअप की। ओके, तो गैस में से उसमें एक कैथोड रे जनरेट हुई। कैथोड रे जनरेट हुई एक रे है, वो क्या है कि कैथोड रे है, वो किसी फॉर्म में जाती है, एक रेडिएशन की फॉर्म में जाती है, मिसके लाइक वेव फ्रेम, एक वेव पैटर्न की फॉर्म में हो जाती है। ठीक है,
ओके, वो वेव पैटर्न की फॉर्म में वो ट्रैवल करके वो फैन पे वो पेनिट्रेट होती है, तो फैन पे वो पेनिट्रेट होके वो फैन चलना स्टार्ट हो गया। अभी कोई भी वो फैन चलेगा तो फैन चलने का रीज़न क्या होता है कि भाई उस पे पास कोई एक मास पार्टिकल्स आएगा, मास पार्टिकल उस पर फोर्स लगाएगा तब भी वो फैन चलने वाला है। ठीक है, तो हमारा जो कैथोड रे था ना, वो जो रे है, वो रेडिएशन वाला जो रे है, वो भी एक टाइप का एक मैटर भी अवेलेबल है, ऐसा उसने फाइंड आउट किया। ख्याल आया आपको? ठीक है, तो इसी तरह से उसका वो फैन चलना स्टार्ट हो गया। ठीक है, तो वो जो कैथोड रे था, तो कैथोड रे ने उसने मिस्टर मिल्टन क्रू के उसने बताया था कि वो एक नेगेटिव चार्ज अवेलेबल है, बट जे थॉमसन ने फाइंड आउट करके बताया कि भाई वो जो अवेलेबल है वो एक इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है। वो क्या अवेलेबल है? इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है। ओके, तो इलेक्ट्रॉन की उसने कैरेक्टरिस्टिक फाइंड आउट करना स्टार्ट किया कि भाई उसका चार्ज कितना है, पर उसने ऐसे चार्ज फाइंड आउट करना वो पॉसिबल नहीं था। ठीक है, मीन्स के जे थॉमसन ने उसका चार्ज उसने फाइंड आउट नहीं कर पाए। वो उसने क्या फाइंड आउट कर पाए कि भाई चार्ज पर यूनिट मास, कि भाई चार्ज पर मास का उसने रेशियो फाइंड आउट करके बताया, मीन्स के इलेक्ट्रॉन पर उसका मास। उसकी जो क्वांटिटी फाइंड आउट हुई है, वो क्वांटिटी फाइंड आउट हुई है 1.76 इंटू 10⁻11 कूलम पर केजी। ठीक है, ओके, ये जे थॉमसन ने फाइंड आउट किया। देन आफ्टर एक दूसरा साइंटिस्ट आया एक 1913 में, एक मिल्कन नाम का एक साइंटिस्ट आया। ठीक है, उसने उसको एक ऑयल ड्रॉप का एक्सपेरिमेंट किया। उसने बहुत सारी फिजिक्स को स्टडी किया, और मैकेनिक्स वाली फिजिक्स को उसने स्टडी किया, ब्लूम्स फोर्स की वाली स्टडी को उसने स्टडी किया, सभी सारे फोर्स ने उसको स्टडी किया, ग्रेविटेशनल फोर्स उसने स्टडी किया, कूलम्बियन फोर्स उसने स्टडी किया, और देन पर उसने लास्ट में का कंक्लूजन फाइंड आउट करके बताया। उसने वो चार्ज पार्टिकल्स की एक वैल्यू फाइंड आउट करके बताई। जो इलेक्ट्रॉन जे थॉमसन ने फाइंड आउट किया था, जे थॉमसन उसका चार्ज की क्वांटिटी कितनी है, ठीक है, हाउ मच मैग्नीट्यूड ऑफ द चार्ज, वो फाइंड आउट करके नहीं बता सका। बट जो मिल्कन ऑयल ड्रॉप का जो एक्सपेरिमेंट था, उसमें उसने फाइंड आउट करके बताया कि भाई वो जो चार्ज पार्टिकल्स इलेक्ट्रॉन है, तो उसके पास वो उसका मैग्नीट्यूड है 1.607 इंटू 10⁻⁻19। ठीक है, 10⁻19। ओके, उसने चार्ज पार्टिकल्स फाइंड आउट करके बताया। ठीक है, मिल्कन ड्रॉप का नाम का जो साइंटिस्ट था, उसने उसको फाइंड आउट करके बताया कि भाई 1.602 इंटू 10⁻⁻19 कूलम, क्योंकि चार्ज का यूनिट होता है कूलम। वो आप अगले चैप्टर में, मिस के फर्स्ट वाले चैप्टर में आप स्टडी करोगे। ठीक है, ओके, अभी तक हमको जो फाइंड आउट हुआ है, वो एक जो हमारी इलेक्ट्रॉन फाइंड आउट हुआ है, तो इलेक्ट्रॉन की चार्ज पार्टिकल्स की जो वैल्यू होती है वो हमने फाइंड आउट करके बता दिया है। ठीक है, बट अभी तक हम उसकी जो मास की जो क्वांटिटी होती है वो हम फाइंड आउट नहीं कर पाए थे, पर वो इजीली मैथमेटिकली से हमको फाइंड आउट होती है। कैसे? जो जे थॉमसन ने फाइंड आउट किया था इलेक्ट्रॉन पर मास, जिसके E/m की वैल्यू उसने फाइंड आउट की थी, और हमारा जो मिल्कन ड्रॉप एक्सपेरिमेंट था उसको हमके चार्ज की वैल्यू फाइंड हुई थी, मीन्स के इलेक्ट्रॉन की वैल्यू फाइंड आउट हुई थी। तो हमने क्या कर दिया कि भाई E/m, ठीक है, उससे हमको फाइंड आउट हो जाएगा भाई उसकी मास की क्वांटिटी, और उसकी मास की क्वांटिटी होती है 9.1 इंटू 10⁻31 किलोग्राम। वो इजी है कि जो जे थॉमसन वाली जो क्वांटिटी आई थी उसको हमको इलेक्ट्रॉन से डिवाइड कर देनी है। क्या लाया? जे थॉमसन वाला जो एक्सपेरिमेंट था उसमें उसने क्वांटिटी फाइंड आउट की थी, जो उसको हमारा जो रेशियो फाइंड आउट हुआ था E/m का, वो जो रेशियो आया था वो 1.706 इंटू 10⁻11 समथिंग था। ठीक है, उसको आपको एक इलेक्ट्रॉन वाला जो चार्ज था उसे आपको डिवाइड कर देना। जो बची क्वांटिटी वो आपकी क्या होती है, वो आपका होता है कि भाई इलेक्ट्रॉन का मास। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन का मास आपने ऐसे फाइंड आउट कर लिया। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन के पास दो क्वांटिटी आपने फाइंड आउट की कि भाई इलेक्ट्रॉन के पास एक चार्ज भी होता है और उसके पास एक मास पार्टिकल्स भी होता है। तो इलेक्ट्रॉन के पास एक मास पार्टिकल आया, वो जो मास पार्टिकल की जो वैल्यू थी, इट इज़ अ वेरी स्मॉल 9.1 इंटू 10⁻31 किलोग्राम। तो इतनी सारी जो मीन्स के इतनी सी स्मॉल जो क्वांटिटी मास की होती है, तब भी उस पर क्या ग्रेविटेशन का फोर्स लग सकता है? ऑब्वियसली लग सकता है। ठीक है, और उसके पास चार्ज भी अवेलेबल है, तो क्या कूलम्बियन फोर्स लग सकता है? ऑब्वियसली लग सकता है। ठीक है, तो वो दोनों, ये जो हमारा जो चार्ज पार्टिकल्स है, वो चार्ज पार्टिकल्स पे एक इलेक्ट्रिकल फोर्स भी लग सकता है, देन यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स भी लग सकता है। चल आया? ओके, और वैसे ही हमने जो हमारी दो करेक्टरिस्टिक की जो फिनोमिना यूनिवर्स में देख रहे थे, एक था हमारा मैटर और दूसरा था हमारा रेडिएशन वाला जो फर्स्ट हमारा जो एक्सपेरिमेंट किया था वो मैक्सवेल ने एक्सपेरिमेंट किया था। ठीक है, मैक्सवेल ने बहुत सारे एक स्पेक्ट्रम फाइंड आउट किए थे।
ठीक है। वो स्पेक्ट्रम आप केमिस्ट्री में भी स्टडी करोगे और फिजिक्स में भी आप स्टडी करोगे एटम्स के अंदर, ठीक है। बहुत सारा हमारा जो स्पेक्ट्रम आता था वो स्पेक्ट्रम के अलग अलग हमने वेव जनरेट किया था और लास्ट में हमको फाइंड आउट किया था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है। देन आफ्टर आपको अभी स्टडी करनी है कि भाई इलेक्ट्रॉन के बारे में, जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो कैसे होते हैं, ठीक है। तो आप हमारा जो ये जो हमारी जो बॉडी बनी हुई है, तो बॉडी की इनसाइड हमको फाइंड आउट हुआ मॉलिक्यूल्स। देन आफ्टर हमने फाइंड आउट किया कि भाई उसके अंदर एक मॉलिक्यूल्स के अंदर भी एक एटम्स होते हैं और एटम्स की इनसाइड भी हमारा इलेक्ट्रॉन होता है। अब हमारा इलेक्ट्रॉन होता है तो इलेक्ट्रॉन की आपको एक उसकी पोजीशन बनानी है कि भाई इलेक्ट्रॉन कहाँ पे होता है, इलेक्ट्रॉन उसके सेंटर में होता है या कहाँ पे होता है, उसकी आपको पोजीशन दिखानी है, ठीक है। तो पोजीशन पर दिखाने के लिए जो जे थॉमसन ने एक एक्सपेरिमेंट किया था, प्लंक पुडिंग एक्सपेरिमेंट। प्लंक पुडिंग एक्सपेरिमेंट के अंदर भी उसने फ्लेयर हुआ, ठीक है। देन आफ्टर रादरफोर्ड नाम का एक साइंटिस्ट आया। वो जो साइंटिस्ट था वो जे थॉमसन का ही असिस्टेंट था, ठीक है। उसने ऐसे फाइंड आउट करके बताया कि भाई जो हमारा जो इलेक्ट्रॉन होता है वो इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिट मीन्स के जो हमारा जो पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन होता है तो इलेक्ट्रॉन एक उसकी ऑर्बिट में प्रेजेंट होती है, ठीक है। और हमारा जो सेंटर में होता है, सेंटर में न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस की इनसाइड एक प्रोटॉन होता है, ठीक है। ये जो बॉडी होती है ना, तो बॉडी का नेट चार्ज क्या होता है, जीरो होता है। क्यों जीरो होता है? क्योंकि उसमें एक इलेक्ट्रॉन भी प्रेजेंट है और एक प्रोटॉन भी प्रेजेंट है। प्रोटॉन के पास एक पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स होता है और इलेक्ट्रॉन के पास एक नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स होता है, ठीक है। और सभी की फिनोमिना, सभी की जो मिसके जो क्वांटिटी होती है वो इक्वली होती है। जितना उसमें एटम है उतना इसमें इलेक्ट्रॉन होगा और इतना उसमें प्रोटॉन होगा, तो नेट चार्ज उसका फाइंड आउट होएगा जीरो, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रॉन होता है तो इलेक्ट्रॉन के पास क्या एनर्जी होती है, अब हमको ये फाइंड आउट करना है। पहले हमने इलेक्ट्रॉन का क्या फाइंड आउट किया कि भाई इलेक्ट्रॉन के पास एक चार्ज अवेलेबल है और उसके पास एक मास अवेलेबल है। अब नेक्स्ट हम फाइंड आउट करेंगे भाई इलेक्ट्रॉन के पास क्या एनर्जी अवेलेबल होती है। ऑब्वियसली होती है। अगर एनर्जी अवेलेबल नहीं होती है तो क्या वो एक न्यूक्लियस की अराउंड वो रोटेशन कर पाएगा? क्या नहीं कर पाएगा। जो रोटेशन करता है तो उसके पास एक वेलोसिटी अवेलेबल है, तो क्या उसके पास एक काइनेटिक एनर्जी अवेलेबल है? ऑब्वियसली है। तो उसके पास क्या पोटेंशियल एनर्जी भी अवेलेबल है? ऑब्वियसली है। वो आप फाइंड आउट करेंगे बोर्स एक्सपेरिमेंट के अंदर। बोर्स ने एक सारे पोस्टुलेट्स फाइंड आउट किए हैं, ठीक है। तो बोर्स पोस्टुलेट्स आप एटम्स में फाइंड आउट इसके एटम्स में आप स्टडी करने वाले हो, ठीक है। तो मैं आपको एक डिप में नहीं ले जा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट ही आता हूँ। जो इलेक्ट्रॉन जो मोशन कर रहा है वो एक सर्कुलर मोशन कर रहा है। इलेक्ट्रॉन एक सर्कुलर मोशन कर रहा है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन उसकी जो आपका जो न्यूक्लियस होता है उसकी अराउंड वो एक सर्कुलर मोशन भी कर रहा है और वाइब्रेशन मोशन भी क्रिएट कर रहा है। इसके वो ऑक्सीलेशन कर रहे हैं, ठीक है। वो क्या कर रहे हैं? ऑक्सीलेशन मोशन कर रहे हैं। तो उसके पास एक काइनेटिक एनर्जी अवेलेबल है, ठीक है। तो अब आप क्या करते हो? उसको कोई एक एनर्जी दे देते हो, ठीक है। तो पहले जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इलेक्ट्रॉन एक लो एनर्जी लेवल पे होते हैं। अगर आप कोई भी एक एनर्जी लेवल पे है और अगर आपने उसको एक्स्ट्रा एनर्जी दे दिया, कोई भी तरह से आप एनर्जी दे सकते हो। उसको हीटअप करके भी आप एनर्जी दे सकते हो, तो उसके पे लाइट को इंसिडेंट करके भी आप एनर्जी दे सकते हो, ठीक है। तो वो जो एनर्जी आपने एक्स्ट्रा दी वो एनर्जी इलेक्ट्रॉन में ट्रांसफर हो गई, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा? एक्साइटेड हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड होकर वो लो एनर्जी से लेके हाई एनर्जी तक चले जाएंगे। वो पहले एक बैलेंस कंडीशन में था, ठीक है। देन आफ्टर वो एक हाई एनर्जी लेवल पे चला गया। कहा तो वो हाई एनर्जी लेवल पे चले, ये वो सारी एक बॉडी होती है। यहाँ पे एक सारी एक बॉडी अवेलेबल है, तो उसमें बहुत सारे एक एटम्स अवेलेबल होते हैं, ठीक है। तो वो वन एटम्स में से निकल के वो इंटरफियरेंस जो स्पेस होता है उसमें वो चला गया। तो हम उसको क्या नाम दे सकते हैं? फ्री इलेक्ट्रॉन। हम उसको नाम दे सकते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन। तो जो फ्री इलेक्ट्रॉन के पास जो एनर्जी थी और जो इलेक्ट्रॉन हमारे जो रोटेशन कर रहा है उसके पास जो एनर्जी अवेलेबल थी, तो दोनों में क्या एनर्जी सेम अवेलेबल थी? ना। अगर जो फ्री इलेक्ट्रॉन है उसके पास एनर्जी हाई एनर्जी अवेलेबल है। क्यों? क्योंकि जो पहले तो हमारा जो इलेक्ट्रॉन था वो ऑर्बिट में सर्कुलेशन मोशन कर रहा था, ठीक है। जब तक हम उसको एनर्जी नहीं दे तब तक, ठीक है। बट हमने जो जैसे ही एक्स्ट्रा एनर्जी उसको दे दिया तो वो जो हमारा ऑर्बिट वाला जो इलेक्ट्रॉन था वो इसमें से निकल के वो इंटरफेस वाला जो जिसके स्पेस अवेलेबल था, दो एटम के बीच का जो स्पेस अवेलेबल था वहाँ पर वो चला गया, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलते हैं? फ्री इलेक्ट्रॉन। तो फ्री इलेक्ट्रॉन के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन करता उसके पास जो एनर्जी होती है वो हाई होती है, ठीक है। देन आफ्टर हम एक उसके दूसरी हमने एनर्जी फाइंड आउट किया, ठीक है। ओके, तो फ्री इलेक्ट्रॉन वाली एनर्जी एंड वैलेंस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी, दोनों एनर्जी हमने डिस्क्राइब कर दिया। ओके, देन आफ्टर हम क्या सोचते हैं कि भाई जो इलेक्ट्रॉन वो ट्रैवलिंग करता है फ्री होके, वो ट्रैवलिंग करता है, उसकी जो स्पीड होती है वो बहुत सारी लार्ज होती है।
तो हम क्या सोचते हैं कि भाई ऐसा भी होता है ना कि भाई हमारे पास 2 एटम्स अवेलेबल है, 2 एटम की जो 20 का जो 2 एटम के बीच का जो डिस्टेंस है वो वेरी लार्ज है। तो ऐसा नहीं पॉसिबल क्या कि वो इलेक्ट्रॉन यहाँ से लेके वो स्टेट चले जाए एटमॉस्फेयर में, ऐसा बन सकता है कि नहीं बन सकता? ओबियसली बन सकता है। आपने तो ऐसा सोच लिया ना कि भाई यहाँ पे जो 2 एटम है तो 2 एटम बहुत दूर है, ठीक है, बहुत एक दूसरे से बहुत दूर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन एक हाई एनर्जी वाला आता है तो वो क्या मिस के वो एटमॉस्फेयर में चले जाते हैं, बट वो नहीं जा सकते। क्यों नहीं जा सकते? जो हमारा जो मिस के जो बॉडी अवेलेबल है, बॉडी में नंबर ऑफ एटम्स मीन्स के क्या होता है, एन जितना नंबर ऑफ एटम्स होते हैं और बहुत सारे नंबर ऑफ एटम्स की इनसाइड एक इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन अवेलेबल है। अगर ये जो बॉडी में से एक इलेक्ट्रॉन चले जाते हैं, ठीक है, सपोज कि हमने एज्यूम कर लिया कि भाई यहाँ पे जो एटम्स होते हैं, एटम्स के बीच का जो डिस्टेंस है वो वेरी लार्ज है, ठीक है। तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन आया और इलेक्ट्रॉन ने हमें एनर्जी दे दिया और ऐसे वो एटमॉस्फेयर में चला गया। मीन्स के हम उसको क्या बोलेंगे, एक्सकेप इलेक्ट्रॉन बोल सकते हैं, क्या तो इजेक्ट इलेक्ट्रॉन बोल सकते हैं, ठीक है। तो वो जो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो रहा है तो वो पॉसिबल है क्या? नहीं पॉसिबल। क्यों? क्योंकि ये पहले जो बॉडी थी तो बॉडी पे नेट चार्ज कितना था? 0। अगर एक इलेक्ट्रॉन चले गया तो उसके पास चार्ज कितना बचा? पॉजिटिव चार्ज। उसके पास पॉजिटिव चार्ज है और ये जो इलेक्ट्रॉन है उसके पास नेगेटिव चार्ज है। नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज के बीच में एक कूलम्बियन फोर्स लगता है, वो आप चैप्टर नंबर 1 में स्टडी करने वाले हो, ठीक है। चैप्टर नंबर 1 आपका इलेक्ट्रिक चार्ज और इलेक्ट्रिक फील्ड है, उसमें आप स्टडी करोगे कि भाई एक पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में एक एट्रैक्टिव फोर्स लगता है और यहाँ पे जो एट्रैक्टिव फोर्स है वो वेरी लार्ज होता है, वो उसको इलेक्ट्रॉन को ये बीच में से वो जाने नहीं देगा। क्या लाया? इलेक्ट्रॉन जाना चाहता है पर वो जो सभी सारे जो यहाँ पे एटम्स अवेलेबल है वो उसको वापस खींच लेगा, ठीक है। तो वो उसको जाने नहीं देता, ठीक है। ओके। तो हमने क्या सोच लिया कि भाई हमारी जो एनर्जी हम एक्स्ट्रा दे रहे हैं तो वो एनर्जी हमारी कम पड़ रही है। किससे कम पड़ रही है? हमारा कूलम्बियन फोर्स से कम पड़ रही है। तो हमने क्या कर दिया, और ज़्यादा हमने एनर्जी दे दिया। वो जो इलेक्ट्रॉन था हमने पहला सपोज कि हमने एनर्जी दिया था 10 जूल, ठीक है। अब हम सपोज कि हम एनर्जी उसको दे देते 10⁻⁶ जूल, मेगा जूल एनर्जी दे सकती है। तो अब क्या हो सकता है? तो आप वो जो एनर्जी इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करेंगे तो इलेक्ट्रॉन के एस्केप हो सकता है। क्यों इलेक्ट्रॉन एस्केप हो सकता है? क्योंकि इस कंडीशन में हमारा जो एट्रैक्टिव वाला जो फोर्स है, तो एट्रैक्टिव फोर्स से हमारी जो एक्स्ट्रा एनर्जी उसको दे दिया, तो वो जो एक्स्ट्रा एनर्जी से इलेक्ट्रॉन एस्केप हो गया। तो वो जो मेटल बॉडी है तो मेटल बॉडी में से एक इलेक्ट्रॉन एस्केप हो जाता है, तो उसके पास चार्ज कितना आ जाता है? पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। ये जो बॉडी के पास पॉजिटिव चार्ज आ गया। ख्याल आया कि नहीं आया? तो हमारे इस बॉडी में से एक इलेक्ट्रॉन एस्केप हो गया। कब एक्सपेक्ट होता है? जब हम उसको एक्स्ट्रा एनर्जी दें तब तक, ठीक है। जब हम उसको एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ता है, जब तक हम उसको एक्स्ट्रा वर्क नहीं करेंगे तो इलेक्ट्रॉन एस्केप नहीं होने वाला है। ख्याल आया आपको? तो इलेक्ट्रॉन को एस्केप करने के लिए आपको एक उसको एनर्जी सप्लाई देनी पड़ती है। उसको तो हम क्या बोलते हैं? वर्क फंक्शन। उसको ही हम वर्क फंक्शन बोलते हैं। तो आपकी इस चैप्टर में फर्स्ट जो फिनोमिना फाइंड आउट हुआ वो फिनोमिना है आपका वर्क फंक्शन। तो वर्क फंक्शन हम किसको बोलते हैं? वर्क फंक्शन हम इसको बोलते हैं कि भाई आपकी जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन इस मेटल बॉडी में से एस्केप करने के लिए आप कितनी एनर्जी उसको सप्लाई करते हो, उसको ये क्या बोलते हैं? वर्क फंक्शन, ठीक है। तो वर्क फंक्शन की आपकी डेफिनेशन बन गई कि भाई मिनिमम एनर्जी इज रिक्वायर्ड ऑफ द इलेक्ट्रॉन इज एस्केप फ्रॉम द मेटल सरफेस ऑफ द बॉडी, ठीक है। मिनिमम एनर्जी रिक्वायरमेंट, ओके। एक मिनिमम एनर्जी रिक्वायरमेंट है आपकी जो मेटल बॉडी है, तो मेटल बॉडी में से आपको इलेक्ट्रॉन को एस्केप करने के लिए जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, जितनी स्मॉल एनर्जी की रिक्वायरमेंट है। क्या लाया? क्यों मैं स्मॉल एनर्जी बोल रहा हूँ? क्योंकि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन होते हैं, यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन होते हैं और यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन होते हैं और यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। सभी सारे इलेक्ट्रॉन होते हैं, ओके। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है वो जो इलेक्ट्रॉन को यहाँ से, ओके, मैं बात कर रहा था कि भाई मिनिमम एनर्जी की, ठीक है। तो ये जो वाला इलेक्ट्रॉन है तो ये इलेक्ट्रॉन को आपने एनर्जी दे दिया तो वो इलेक्ट्रॉन यहाँ से देखे यहाँ तक का उसमें डिस्टेंस ट्रैवल करके वो यहाँ तक आ जाएगा। उसमें आपकी एनर्जी लगा दिया सपोज के 10⁻⁴ मीन्स के यहाँ से लेके यहाँ तक कि आपको एनर्जी ट्रैवल करने के लिए आपको एनर्जी लगा दिया सपोज के 10 जूल एनर्जी लगा दिया, ठीक है। और देन आफ्टर वो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ गया, देन आफ्टर उसको आप अभी भी एनर्जी दे रहे हो। कोई भी मेथड से आप एनर्जी दे सकते हो, थर्मल एनर्जी से आप उसको एनर्जी दे सकते हो, काजो उसके पर आप लाइट इंसिडेंट करके भी आप एनर्जी दे सकते हो, ठीक है। और अगला 10 जूल आपने एनर्जी दे दिया तभी वो इलेक्ट्रॉन यहाँ से एस्केप हो जाएगा। तो ये जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे था तो यहाँ से लेके यहाँ तक उसको जाने में आपने कितनी एनर्जी दे दिया? 20 जूल। आप जब 20 जूल एनर्जी दोगे तब वो एस्केप होगा। बट
यहाँ पे क्या इलेक्ट्रॉन नहीं है अवेलेबल, तो यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है, तो उस इलेक्ट्रॉन को आपको क्या 20 जूल एनर्जी देनी पड़ेगी ना, उसको तो ओनली फॉर 10 जूल एनर्जी देनी पड़ेगी। और सपोज कि यहाँ पे 20 में इलेक्ट्रॉन होगा तब 20 में इलेक्ट्रॉन होगा तब उसको ए इलेक्ट्रॉन को यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस ट्रैवल करने में आपने लगा दिया सपोज के 5 जूल, तो उसकी जो एनर्जी आई वो 15 जूल आई। तो एक ही बॉडी की जो वर्क फंक्शन आती है वो क्या डिफरेंट डिफरेंट आती है ना। हमने एक सिंपल फिनोमिना मान लिया कि भाई ये जो बॉडी है तो बॉडी पे ऑन दी सरफेस पे यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है वो जो इलेक्ट्रॉन को आपको एक्सट्रैक्ट करने में आप कितनी एनर्जी उसको दे रहे हैं वही आपका वर्क फंक्शन है, ये वाला आपको नहीं फाइंड आउट करना, ठीक है। तो इसलिए आप आगे लगा देते हो मिनिमम एनर्जी, ठीक है। तो मिनिमम एनर्जी किसकी होगी, जो ऑन दी सरफेस ऊपर पे होगी वही आपकी मिनिमम एनर्जी होगी। तो ऑन दी सरफेस पे यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है उसको एस्केप करने के लिए आप कितनी एनर्जी लगा देते हो, 10 जूल, ठीक है। तो वो 10 जूल उसका क्या बन गया, वर्क फंक्शन। ये जो बॉडी होती है वो बॉडी अलग अलग मटेरियल की बनी हुई होती है। सपोज के वो जो बॉडी थी वो प्लेटिनम मटेरियल की थी, और प्लेटिनम के लिए आपको जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वो ऐसे आपने एज्यूम कर लिया कि भाई वो 10 जूल है, ऐसा है ना, पर आपने एज्यूम कर लिया कि भाई वो 10 जूल है, ठीक है। और देन पर आप ला रहे हो कोई दूसरी मटेरियल की, दूसरी एक बॉडी ला रहे हो एल्यूमिनियम की, और एल्यूमिनियम के ही पे क्या 10 जूल ही लगती है ना, उसकी भी डिफरेंट होती है। तो जो आपका वर्क फंक्शन फाइंड आउट हुआ है, जो वो वर्क फंक्शन आप अलग अलग डिफरेंट बॉडी का डिफरेंट होता है, ख्याल आया। और ऐसे ही आपकी जो एनसीईआरटी की जो बुक है इसमें एक टेबल बनाया हुआ ही है, ठीक है, और टेबल में आप देख सकते हो, ठीक है। ओके, इस टेबल में आप देखोगे तो उस टेबल में आपको फाइंड आउट होगा एक सीजियम। तो सीजियम की जो एनर्जी होती है वो होती है 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो उसके पास पीछे हम लगा देते हैं भाई इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो उसका मीनिंग क्या हुआ कि भाई आपको इलेक्ट्रॉन से उसमें मल्टीप्लिकेशन करना है। माइकल ड्रॉप ने आपको फाइंड आउट करके बताया ना कि भाई इलेक्ट्रॉन का चार्ज 1.6 × 10⁻⁻19 कूलम है, और एल्जेब्रिक एडिशन हो रहा है। एल्जेब्रिक एडिशन का क्या मीनिंग हुआ कि भाई यहाँ पे आपके पास एक बॉडी है, तो बॉडी में से एक इलेक्ट्रॉन चला गया, ठीक है, तो उसके पास कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज। पर पॉजिटिव चार्ज कितना है, 1.6 × 10⁻⁻19 कूलम, तो क्या 0.8 × 10⁻⁻19 कूलम आप ला सकते हो, नहीं ला सकते हो, ठीक है। आपके मार्केट में पेन ड्राइव मिल रही है 4 GB 2 GB और 8 GB और 16 GB और 32 GB। क्या आपने मार्केट में से शॉप में जाके ऐसा बोला कि भाई 10 GB की मुझे पेन ड्राइव दे दो या 5 GB की पेन ड्राइव दे दो, ऐसे मिला, ऐसे आपको मिल ही नहीं सकता। और ऐसे ही यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन एक यहाँ से चले जाएंगे तो उसका चार्ज कम होगा, कितना कम होगा, 1.6 × 10⁻⁻19 कूलम, वो कम नहीं होगा। और नेगेटिव इलेक्ट्रॉन जाता है तो यहाँ से मिस के यहाँ पे कितना चार्ज प्रोड्यूस हो गया, पॉजिटिव चार्ज कितना 1.6। अगर 2 इलेक्ट्रॉन जाता है तो 1.6 × 2 कर दो, 3.2 आ जाएगा। और ऐसे ही यहाँ पे 3 इलेक्ट्रॉन चला गया तो कितना पॉजिटिव चार्ज हो गया, 1.6 × आपको करना है 3, मीन्स के एल्जेब्रिक आपको एडिशन करके जाना है कि भाई हाउ मच इलेक्ट्रॉन इज एस्केप फ्रॉम द मेटल सरफेस ऑफ बॉडी, ठीक है। आपका जो 10 इलेक्ट्रॉन जाता है तो आपको सिंपल फॉर 1.6 × 10 करना है, तो इतना उसमें चार्ज मिस के प्रोड्यूस हो जाएगा, बट कैसा चार्ज, पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एस्केप हो रहा है ना, तो इलेक्ट्रॉन के पास कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। इसी तरह से मैं बात कर रहा था भाई जो मेटल की बॉडी बनी हुई है वो मेटल किसकी बॉडी का बना हुआ है, मीन्स के एल्यूमिनियम है, प्लेटिनम है, कॉपर है, सीजियम है, बहुत सारे आपके पास मीन्स के मटेरियल अवेलेबल है। सभी सारे का जो वर्क फंक्शन होता है वो क्या होता है, डिफरेंट होता है, ठीक है। वो आपको यहाँ पे एक मीन्स का आपका जो एनसीईआरटी की बुक में एक टेबल दिया हुआ है इसमें अवेलेबल है, ठीक है। ओके, तो इसमें एक सीजियम है, तो सीजियम का वर्क फंक्शन होता है 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ओके, तो जो उसका जो यूनिट आता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट का क्या मीनिंग हुआ, आपको एक 1.6 × 10⁻⁻19 से साथ उसको आपको मल्टीप्लिकेशन करना है, ठीक है। और देन आफ्टर आता है भाई सोडियम, तो सोडियम का होता है 2.75 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। और देन आफ्टर आता है इलेक्ट्रॉन एल्यूमिनियम, तो एल्यूमिनियम का होता है 4.28 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, कॉपर 4.65 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, प्लेटिनम 5.65 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सबसे ज़्यादा होता है प्लेटिनम का और सबसे कम होता है सीजियम का, ठीक है। ओके, वो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बट देन आफ्टर जो आप जो इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट कर रहे हो, मीन्स के आप मेटल सरफेस में से आप यहाँ से आपके पास एक मेटल सरफेस अवेलेबल है, वो मेटल सरफेस में से आप इलेक्ट्रॉन को एक्सकेप कर रहे हो, मीन्स के इजेक्ट कर रहे हो, या तो आप इमिशन कर रहे हो, ठीक है, कोई भी आप वर्ड को यूज़ कर सकते हो। तो उसकी जो मीन्स के जो मेथड होती है, तो मेथड के हिसाब से उसकी एक प्रोसेस होती है, ठीक है। वो प्रोसेस आपकी है 3 टाइप की प्रोसेस है। तो इसमें से फर्स्ट टाइप की प्रोसेस है थर्मो आयोनिक इमिशन, उसको हम बोलते हैं इमिशन, क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन एस्केप होने वाला है, उसको हम बोलेंगे इमिशन। तो फर्स्ट मेथड है आपकी थर्मो आयोनिक इमिशन,
उसका नाम है थर्मो आयोनिक इमिशन। तो थर्मो आयोनिक इमिशन का वर्ड में ही आपको मालूम पड़ेगा भाई, उसको आप क्या दोगे, थर्मल एनर्जी। ठीक है, आप ये जो बॉडी है, बॉडी को आप हीटअप कराओगे, कोई भी एक फिनोमिना से आप उसको हीटअप करोगे, तो हीटअप करोगे तो उसकी इनसाइड जो एटम्स अवेलेबल है और एटम की इनसाइड जो इलेक्ट्रॉन एक वैलेंस कंडीशन में जो रोटेशन हो रहा है, तो वो रोटेशन में आप डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हो। ठीक है, और डिस्टर्बेंस करके उसको आप एक्साइटेड कर रहे हो, और एक्साइटेड करके वो आप फ्री हो जाएगा, और फ्री होके और उससे भी ज़्यादा आप एनर्जी दे रहे हो, देन आफ्टर वो आपकी जो बॉडी है, तो बॉडी में से वो फ्री होके चले जाएंगे। ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं भाई इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो वो जो प्रोसेस फाइंड आउट हुई है, वो प्रोसेस को हम बोलेंगे थर्मो आयोनिक इमिशन, थर्मो आयोनिक इमिशन। ठीक है, तो हमारी जो फर्स्ट प्रोसेस हुई वो है थर्मो आयोनिक इमिशन। ओके, सेकेंड हमारी प्रोसेस है फील्ड इमिशन। तो फील्ड हम किस फील्ड की हम बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड की हम बात कर रहे हैं। ठीक है, तो ओके, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आप चैप्टर नंबर 1 में स्टडी करोगे। ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, हमने आगे स्टडी किया 11th में ग्रेविटेशनल फील्ड के बारे में, कि कोई भी पार्टिकल के पास मास पार्टिकल्स अवेलेबल है, तो उसकी अराउंड एक फील्ड जनरेट होती है, और एक फील्ड उसका हमने नाम दे दिया है ग्रेविटेशनल फील्ड। तो वो हमारे पास एक मास पार्टिकल्स यहाँ पे अवेलेबल है, तो उसकी अराउंड भी एक ग्रेविटेशनल फील्ड अवेलेबल है। ठीक है, और इसी तरह से हमने एक इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में हमने एक मीन्स के हमारा जो एक एलिमेंट पार्टिकल्स था, वो एलिमेंट पार्टिकल जे थॉमस ने फाइंड आउट करके बताया कि भाई इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन से कम पार्टिकल अब तक हमने फाइंड आउट नहीं किया है। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन ही एक स्मॉल पार्टिकल है, और एक स्मॉल पार्टिकल का चार्ज भी आपने मान लिया कि भाई 1.6 × 10⁻⁹ कूलम। ठीक है, ओके, तो उससे कम आप चार्ज नहीं बना सकते हो। 1.6 × 10⁻⁹ कूलम से अभी तक कोई भी ने चार्ज नहीं बनाया है। ठीक है, ओके, तो 1.6 × 10⁻⁹ कूलम जो चार्ज पार्टिकल्स वाला जो एलिमेंट मीन्स के इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है, तो इलेक्ट्रॉन के पास एक चार्ज पार्टिकल्स अवेलेबल है। तो कोई भी जो आप जो यूनिवर्स में कोई भी जो वस्तु देख रहे हो जिसके पास भी एक चार्ज पार्टिकल्स अवेलेबल होता है, तो उसकी अराउंड भी एक इलेक्ट्रिकल फील्ड जनरेट होती है। जैसे कि सेम फिनोमिना एक जिसके पास मास पार्टिकल्स अवेलेबल है, उसके अराउंड भी एक ग्रेविटेशनल फील्ड प्रोड्यूस हो रही है। वैसे ही सेम फिनोमिना यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड में लगता है। ठीक है, तो इसलिए भाई जिसके पास चार्ज पार्टिकल्स अवेलेबल है, तो उसके पास भी एक इलेक्ट्रिकल फील्ड प्रोड्यूस होती है। ठीक है, तो वो जो इलेक्ट्रिक फील्ड आप सप्लाई करोगे, कैसे इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करोगे, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपने पहले तो उसको थोड़ी सी एनर्जी दे दिया है, तो इसमें से एटम में से एक इलेक्ट्रॉन फ्री होके मिसके इंटरफियरेंस स्पेस में वो चल रहा है, एक जिगजैग शेप में वो चल रहा है कि भाई यहाँ पे भी एटम है, यहाँ पे भी एक एटम है, तो यहाँ से एटम में से एक इलेक्ट्रॉन चला, और यहाँ से मिसके यहाँ पे क्या हुआ, उसका कोलिजन होके वो वापस यहाँ पे जिगजैग शेप में वो ट्रैवलिंग कर रहा है, पर मेटल सरफेस से बाहर नहीं जा रहा है। चला है, अपन आपने क्या किया कि भाई एक हाई पोटेंशियल वाली आपने प्लेट ले लिया, उस प्लेट ने आपने यहाँ पे रख दिया। ठीक है, जो मेरा जो हैंड है वो हाई पोटेंशियल वाली एक प्लेट है। ठीक है, एक पॉजिटिव चार्ज वाली वो एक प्लेट है, उसका पोटेंशियल वेरी हाई है, तो वो क्या करेगा, वो इलेक्ट्रॉन को मिस के खींच लेगा अपनी तरफ, क्योंकि उसका जो एट्रैक्शन वाला फोर्स है, वो एट्रैक्शन वाला फोर्स इंटरमोलिक्यूलर फोर्स के ज़्यादा है, तो वो क्या करेगा भाई, इलेक्ट्रॉन को इमिशन कर देगा। ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं फील्ड इमिशन। ये जो वाली फील्ड है उसको हम बोलेंगे फील्ड इमिशन। ठीक है, देन आफ्टर हमारा जो लास्ट है वो है फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन। फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन, तो फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन में क्या करना है, हमको क्या थर्मल एनर्जी देना है ना, थर्मल एनर्जी नहीं देना, तो आपको क्या इलेक्ट्रिक फील्ड सप्लाई करनी है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी सप्लाई नहीं करनी है। तो आपको क्या करना कि भाई जो हमारी मैटर वाली सरफेस है, तो मैटर वाली सरफेस पे आपको एक लाइट इंसिडेंट करवानी है। ठीक है, लाइट जो इंसिडेंट आप करवाओगे, तो लाइट कैसे ट्रैवलिंग होती है, एक वेव की फॉर्म में ट्रैवलिंग होती है, उसके पास एक वेवलेंथ अवेलेबल है, उसके पास एक फ्रीक्वेंसी अवेलेबल है। ठीक है, और उसके पास एक वेव प्रोपोगेशन भी अवेलेबल है। ओके, तो उसके पास एक एनर्जी भी अवेलेबल है, वो भी आप फाइंड आउट करोगे कि भाई उसके पास एक एनर्जी भी अवेलेबल है, उसके पास मोमेंटम भी अवेलेबल है, बट उसका मोमेंटम का इक्वेशन मास इंटू वॉल्यूम नहीं, मास इंटू वेलोसिटी नहीं आने वाला, क्योंकि उसके पास मास भी क्वांटिटीज अवेलेबल नहीं है, उसके पास कोई साइज अवेलेबल नहीं, उसके पास वॉल्यूम भी अवेलेबल नहीं है। ठीक है, एक वेव की फॉर्म में वो आएगी, लाइक दिस एक आपके पास एक सोलर लाइट।
ठीक है। आपके पास जो सनलाइट है तो सनलाइट में से सन रे आएगी और इसमें वो इंसिडेंट करेगी, वो इसमें इंसिडेंट करेगी तो वो इलेक्ट्रॉन को एनर्जी वो ट्रांसफर करेगा। तो इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड होकर एक लास्ट ऑर्बिट में चले जाते हैं, देन पर वो फ्री हो जाते हैं। अभी भी आप एनर्जी दे रहे हो तो लास्ट में वो एस्केप होकर बाहर निकल जाएगा, उसको हम बोलेंगे इमिशन। तो वो जो वाला इमिशन है, इमिशन के लिए आपने किसका यूज़ किया, एक लाइट का यूज़ किया, इसलिए हम उसको नाम दे देते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन। ठीक है। ओके फ्रेंड्स, अब तक यहाँ तक ही रखते हैं। ध्यान आपका अगला जो वीडियो में आपको मैं अगले हिस्ट्री के बारे में बताऊँगा। ठीक है, थैंक यू।